दोस्तों, जंगल में खाना खाने का जो मज़ा है ना, वो यहाँ देखिए मैं ले रहा हूँ भाई। कहीं जगह नहीं मिली थी तो मैंने सोचा यार आज मैं अकेला फंस गया तो यहीं बैठकर खाया जाए खाना। बढ़िया एक सुकून सी जगह थी जहाँ पर मैंने खाना खाया। और जनरली जितनी रोटी लेके जाता हूँ